Assalamu alaikum, dear students. Hope all of you are doing well. Today I am going to teach you the poem Beauty, written by John Edward Masefield. First of all, what's the literal meaning of beauty? Beauty ki literal meaning kya hai? Beauty means the quality of being attractive, the quality of being pleasing or good looking, and the anyone who possesses beauty is beautiful. ठीक है ना. तो ब्यूटी पोइम जो जॉन एडवर्ड मैसफील्ड लिख रहे हैं, तो ये इस एक्चुअली आई वांट टू फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू गिव द ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ दिस पोइम. पोइट एक्चुअली वांट्स टू admire the beauty of his beloved. He wants to express, he's actually expressing his feelings here. He says that I have watched, I have seen number of beauties of nature, but he finds that nothing is more beautiful than the beauty of his beloved. तो इस poem में मैंने कुछ यहाँ पे new words लिखे हुए हैं. तो मैं before इससे पहले कि हम इस इनको डिटेल में पढ़ेंगे, लेट्स फर्स्ट रीड इट अलाउड. आई हैव सीन डॉन, ये यहाँ पे पोएम लिखी हुई है. आई हैव सीन डॉन एंड सनसेट ऑन मोर्स एंड विंडी हिल्स कमिंग इन सॉलम ब्यूटी लाइक स्लो ओल्ड ट्यून्स ऑफ स्पैन. आई हैव सीन द लेडी अप्रैल ब्रिंगिंग द डेफोडिल्स ब्रिंगिंग द स्प्रिंगिंग ग्रास एंड द सॉफ्ट वॉर्म अप्रैल रेन. आई हैव हर्ड द सॉन्ग ऑफ द ब्लॉसम्स एंड द ओल्ड चैंट ऑफ द सी एंड सीन स्ट्रेंज लैंड्स फ्रॉम अंडर द ऑर्चर्ड वाइट सेल्स ऑफ शिप्स. बट द लवलीस्ट थिंग्स ऑफ ब्यूटी गॉड एवर हैज शोन टू मी और हर वॉइस एंड हर हेयर एंड आइज एंड द डियर रेड कर्व ऑफ हर लिप्स. सो ये पोएम है. तो मैंने यहाँ पे कुछ वर्ड्स भी लिखे हुए हैं, मोर्स सोलम चैंट ऑर्चर्ड, ठीक है, डॉन, तो ये तो पता है आप लोगों को. तो हम इसको लाइन वाइज पढ़ते हैं. आई हैव सीन डॉन एंड सनसेट ऑन मोर्स एंड विंडी हिल्स कमिंग इन सोलम ब्यूटी लाइक स्लो ओल्ड ट्यून्स ऑफ स्पैन. तो पॉइंट कह रहे हैं कि मैंने क्या देखा. आई हैव सीन मीन्स कि आई हैव वॉच्ड दिस ब्यूटिफुल साइट्स ऑफ डॉन. ब्यूटिफुल साइट्स ऑफ डॉन क्या होता है, यहाँ पे डॉन लिखा हुआ है, सनसेट है, मोर्स है, विंडी हिल्स है. हाँ, डॉन मीन्स द टाइम ऑफ सनराइज एंड सनसेट. सनसेट का दूसरा वर्ड जो है दैट इज डसक. डसक डसक और डॉन, ये दो वर्ड्स हैं. डॉन मीन्स सनराइज एंड डस्क मीन्स सनसेट. एक तो है तुलोए आफ्ताब, दूसरा गुरूब आफ्ताब. ये कह रहा है कि मैंने वॉच्ड द ब्यूटिफुल साइट्स ऑफ डॉन, ब्यूटिफुल साइट्स ऑफ सनसेट वाइल स्टैंडिंग ऑन मोर्स एंड विंडी हिल्स कमिंग इन सोलम ब्यूटी लाइक स्लो ओल्ड ट्यून्स ऑफ स्पैन. दीज ब्यूटीज ऑफ डॉन एंड सनसेट हैज बीन कंपेयर टू द स्लो ओल्ड ट्यून्स ऑफ स्पैन. बोलते हैं कि ये द ब्यूटी द साइट्स ऑफ दिस डॉन एंड सनसेट दे आर एज ब्यूटिफुल, दे आर एज इम्प्रेसिव एज द स्लो ओल्ड ट्यून्स ऑफ स्पैन. सोलम यहाँ पे मैंने वर्ड लिखा हुआ है, विच इज डीपली सीरियस एंड इम्प्रेसिव. मीन्स की ब्यूटी ऑफ डॉन एंड ब्यूटी ऑफ सनसेट इज एज इम्प्रेसिव एज द स्लो ओल्ड ट्यून्स ऑफ स्पैन. ठीक है, तो ये इसको इसी के साथ यहाँ पे जो कंपेरिजन हुआ है लाइक पोइटिक डिवाइस को बोलते हैं असेंबली. I have seen the lady April bringing the daffodils, breaking the springing grass and the soft warm April rain. कह रहे हैं कि I have seen the lady April. Lady April means यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है दिस द मंथ ऑफ अप्रैल. चूँकि मंथ ऑफ अप्रैल में क्या होता है, यहाँ पे फ्लावर्स जो है फ्लावर्स निकलना शुरू होते हैं. ये कह रहा है कि पॉइंट हैज आल्सो सीन द अप्रैल विच ब्रिंग्स विद इट द डेफोडिल्स विद इट द फ्लावर्स. ठीक है ना, ही हैज आल्सो सीन द लवली ग्रास, ही हैज आल्सो सीन द ब्यूटीफुल ग्रास दैट बिगिन्स टू स्प्रिंग अप इन दिस मंथ, दैट बिगिन्स टू ग्रो अप इन दिस मंथ. Spring grass and the soil. And poet also says that he has also enjoyed the soft warm April rain in this month. क्या क्या बोल रहे हैं इसमें कि पॉइंट कह रहे हैं मैंने डॉन सनसेट को देखा है वाइल स्टैंडिंग ऑन मोर्स वाइल स्टैंडिंग ऑन विंडी हिल्स दे आर एज ब्यूटीफुल एज स्लो ओल्ड ट्यून्स ऑफ स्पैन. आई हैव ऑल्सो सीन द फ्लावर्स डेफोडिल्स इन द मंथ ऑफ अप्रैल. आई हैव ऑल्सो इन्जॉयड द सॉफ्ट वॉर्म अप्रैल रेन. आई हैव ऑल्सो सीन द ब्यूटिफुल ग्रास लवली ग्रास विच स्टार्ट्स टू ग्रो अप इन दिस मंथ टू स्प्रिंग अप इन दिस मंथ इन द मंथ ऑफ अप्रैल. तो ये कह रहा है इसमें मैंने ये चीज़ें भी देखी हैं. नेक्स्ट
Poet Gera, I have heard the song of blossoms and the old chant of the sea. I have heard the song of blossoms and the old chant of this sea. Poet कह रहे हैं कि मैंने often heard, मैंने बहुत ज़्यादा बार क्या सुना है, song of blossoms. song blossoms होते हैं वो flowers जो पहले निकलते हैं, उसके बाद जल्दी से गिर के वो roots निकलना शुरू होते हैं, तो उन blossoms के उनके songs को भी मैंने सुना है. and the old chant, वो chant होता है वो song, वो गाना जब जो music वगैरह instruments के वगैरह गाए जाते हैं in the sea, जो sea waves वहाँ बाल जब हवा चलती है और वहाँ से जो आवाज़ निकलती है उस, दैट्स ओल्ड चैंट ऑफ द सी. जब हवा हवा से सांग ये आवाज़ निकलते हैं, दैट्स द सॉन्ग ऑफ ब्लॉसम्स. एंड सीन स्ट्रेंज लैंड्स फ्रॉम अंडर द ऑर्चिड वाइट सेल्स ऑफ शिप्स. ऑर्चिड होता है यहाँ पे, मैंने लिखा है कवर्ड, चैंट भी मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे. यहाँ कवर्ड मीन्स की कवर्ड सेल्स ऑफ दिस वाइट सेल्स ऑफ शिप्स वेल रिमेनिंग दियर. हाँ ही समटाइम्स समटाइम्स हाँ ही हैड सीन दिस स्ट्रेंज लैंड्स. ये चीज़ें कह रहा है कि मैंने ये लवली ब्यूटीफुल थिंग्स, मोस्ट ब्यूटीफुल थिंग्स ऑफ नेचर मैंने अपनी लाइफ में देखे हैं, लेकिन बट लवलीस्ट ऑफ थिंग्स ऑफ ब्यूटी गॉड एवर हैज़ शोन टू मी. लेकिन लवलीस्ट थिंग जो है अभी तक जो मैंने देखा है वो क्या है, और हर वॉइस एंड हर हेयर एंड आइज एंड द डियर रेड कर्व ऑफ हर लिप्स. मीन द पॉइंट वॉन्ट्स टू से, और द पॉइंट मीन्स टू से दैट गॉड हैज़ क्रिएटेड मैनी ब्यूटिफुल थिंग्स. गॉड हैज़ क्रिएटेड अनबरेबल नंबर ऑफ थिंग्स, बट ही हैज़ नॉट क्रिएटेड एनी थिंग मोर ब्यूटिफुल, सो ब्यूटिफुल एज हिज बिलावड. जितनी उसकी बिलावड में खूबसूरती है, ब्यूटी है, यानी कि वो कह रहा है कि जितने भी ब्यूटिफुल थिंग्स उसने क्रिएट किए हैं, लेकिन कोई भी इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल नहीं है जितनी कि उसकी क्या है, बिलावड. ही सेज दैट शी इज गॉड्स मोस्ट ब्यूटीफुल क्रिएशन इन द वर्ल्ड. पोएट के कहना चाहते हैं कि माय बिलावड इज द गॉड्स मोस्ट ब्यूटीफुल क्रिएशन इन द वर्ल्ड, बिकॉज ऑफ हर वॉइस, बिकॉज ऑफ हर हेयर, ब्यूटीफुल हेयर, ब्यूटीफुल आइज एंड रेड कर्व ऑफ हर लिप्स. तो दिस इज ऑल अबाउट दिस पोएम रिटन बाय जॉन एडवर्ड मैसफील्ड. और जो नेक्स्ट वीडियो जो होगी तो उसमें हम इसके लिए क्वेश्चंस करेंगे. टिल दैट थैंक यू थैंक यू थैंक यू वेरी मच.